दोस्तों, दवाई से बीमारी दूर होती है, लेकिन वही दवाई आपको बीमार कर दे तो ऐसे ही राजस्थान सरकार ने हाल ही में 19 दवाओं की सप्लाई पूरी तरह बंद कर दी है। इनमें खांसी की दवा यानी कफ सिरप भी शामिल है। वजह ये बताई जा रही है कि दवाओं का स्टैंडर्ड ठीक नहीं है, इनसे लोगों की जान को खतरा हो सकता है। यहाँ तक कि जिस सिरप में डेक्स्ट्रोथार्पन होता है उन सबको रोक दिया गया है। सोचिए जरा, जो सिरप सालों से हम बिना सोचे समझे इस्तेमाल कर रहे हैं और उसी पर ही सवाल उठ रहे हैं, और ये जल्द बैन भी हो सकता है। तो दोस्तों, क्या हमें भी दवा लेने से पहले उसके बारे में अच्छे से जांच करनी चाहिए? कमेंट में बताइए।